गाइस एक बार एक लड़का रेल पटरी के बीच में ट्रेन हॉर्न प्रैंक वीडियो बनाते रहता है, तभी वो कई लोगों के साथ प्रैंक करता है। वैसे ही गाइस एक लड़का रेल पटरी से चलते चलते आते रहता है, उसके साथ प्रैंक करता है। तब उस लड़के का जो हाल हुआ ना, वो तो देखने लायक था। उसे देखने से पहले हे मेरे प्रभु, जो भी इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे, उसके घर में कभी धन की कमी मत होने देना। आगे का क्लिप खुद देख लो।